कोई नहीं पूछना तो कुछ बता दो यार। ये देखो मैं यार आपको चेक करूंगा, आपको चेक ट्रक करूंगा, आप मशीन उतर रही है इसमें से। अभी दिखाता हूँ आपको। देखो यार ट्रक कैसे हो रखा पूरा आगे से यार। देखो एसोसिएट से मशीन उतर रही है नीचे। एसोसिएट से नाम तो कैसे उतरती है यार। जो मशीन होती है ना पॉपलेन कौन सी होती है, इस तरीके से उतरती है। अब ट्रक देखना कैसे नीचे आएगा। ये देखो मैं तुम बता दो ऑफिसर की तरफ से। अरे यार कितनी खतरनाक तरीके से उतरती है मशीन ये नीचे। अब देखना मैं 10 दूर देखो पता। पहली बार देखा यार ट्रक कैसे पूरी ऊपर। अब देखना नीचे उतरेगी। आ गई भाई नीचे।